मेरे पर्स में से निकलवा दिया, एक एक करके मैंने वहाँ पे लिया। कहते मेरे को दे दो, मैं मांगी ना मम्मा आप लास्ट में मेरे को दे मम्मा, ये आप रखो। 1 मिनट बहन हाथ लग जाएगा। नहीं वो हमें कैबिन में बसते हैं मेरे का बहुत सारा। निकी पकड़ लो प्लीज। हो देखो पक्षी को, दोगे सर देख रहे हैं ना, आई पूरन पूरे जाते हैं। खिला दे। बेटा पकड़ लो ना बेटा, नहीं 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 यहीं पे रहेगा। नहीं नहीं, कोई बैठ जाएगा, जाओ बैठो। अच्छा तुम रुको, मैं आ रहा हूँ। अरे तुम तो मार के मेरा ये गिराओगे यार। मोबाइल पापा कुछ ले लेना, वरना हम लोग कुछ लेते ना तो फिर वो can't push my mobile. आओ इसमें क्या है ना, वायलेंट नहीं है मेरे खाने के लिए कुछ मांगा। हां तुम खाने का कुछ लाए नहीं ना, ये तो खाने को देते ना तो सीधा से आप पूरे दिन में सीधा से मिलेंगे। ये सिंगल है। कितना वाला है कब से? पकड़ो ना बेबी का, बाबू का हाथ। वीडियो बनाई ना? हाँ वीडियो। लिया ये। नहीं नहीं कूदना नहीं, जंप नहीं करना। फेंको फेंको फेंको। नहीं ये माना है। मलाई करेगा फिर उसको पकड़ लेना बेटा। मेरे बेटे को पकड़े रहना। कौन है ये हाँ तो पापा को बोली थी